आज संध्या एंड रसोई में बन रही है तुलसी की चाय। सर्दी जुखाम हर तरह की सर्दियों में जो भी बारिश में जो भी सर्दी की प्रॉब्लम होती है वो सारी दूर करने के लिए तो आइए हम चाय बनाने चलते हैं। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। मैं हूँ संध्या और आप सभी का स्वागत है संध्या एंड रसोई में। आज हम बनाएंगे तुलसी की चाय। ये तुलसी की चाय औषधि है एक, और ये बारिश के मौसम में सभी को सर्दी जुखाम हो जाता है पानी में भीगने से, बच्चों को बड़ों को। तो आप इस तरह से तुलसी की चाय बनाकर दें और एकदम इससे फ़ायदा पड़ जाता है। और साथ ही में टांसिल हो जाते हैं किसी किसी को, तो उसके लिए भी ये बहुत ही अच्छी औषधि है। तो इसकी हम चाय कुछ इस तरह से बनाएंगे। हमने ले लिए हैं तुलसी के पत्ते। हम आपको 1 कप चाय बनाकर बता रहे हैं, आप अपने हिसाब से अगर 2 कप बनाएंगे तो इसी मात्रा को आप दुगना कर देना। हमने लिए हैं 4 काली मिर्ची और हमने लिए हैं 2 लौंग और 2 इलायची। इनको हम इसमें कूट लेंगे और साथ ही में इसमें डाल देंगे हम अदरक के कुछ टुकड़े, और साथ ही में हम डाल देंगे इसमें 8 से 10 तुलसी के पत्ते और इनको हम थोड़ा सा कूट लेंगे। इन सारी चीज़ों को हमने कुछ इस तरह से कूट लिया है। इस तरह से ये कूट कर तैयार हो गई हैं और सारी चीज़ों की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। हम 1 से 1.5 कप पानी लेंगे एक बर्तन में, आधा कप पानी और डाल देंगे। पानी को हमने गैस पर रख दिया है बॉईल होने के लिए। इसमें अच्छी तरह से बॉईल आने देंगे। ये सारे कुटे हुए मसाले हम इस तरह से निकाल लेंगे और हम पानी में डाल देंगे बॉईल होने के लिए। पानी उबलने लगा है, इसमें डाल देंगे हम सारे मसाले। हम तब तक पानी को उबालेंगे तब तक कि आधा ना रह जाए ये पानी। अभी हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच गुड़। आप इसमें गुड़ ही यूज करें, चीनी बिल्कुल नहीं, क्योंकि हम सर्दी के लिए बना रहे हैं, टॉन्सिल के लिए बना रहे हैं तुलसी की चाय, इसलिए इसमें दूध और चीनी बिल्कुल नहीं डालेंगे। हम सिर्फ इसमें डालेंगे गुड़ और चाय की पत्ती। साथ ही में हम इसमें डाल देंगे आधी चम्मच चाय की पत्ती। हम इसको अच्छी तरह से पानी को उबालते रहेंगे। पानी बहुत अच्छी तरह से उबल रहा है और ये चाय बच्चों को, बड़ों को, बुजुर्गों के सभी के लिए ये लाभदायक है, बहुत ही अच्छी। और इसमें सारी औषधियाँ बहुत अच्छी हैं, जैसे कि अदरक है, ये भी सर्दी के लिए बहुत अच्छा है। और साथ ही में तुलसी के पत्ते तो हैं ही क्योंकि ये तुलसी की चाय है, और गुड़ है वो भी बहुत अच्छा है, इलायची है, लौंग है और काली मिर्ची है। तो इस तरह से आप ज़रूर चाय बना के देखिए और एक बार आप ज़रूर यूज कीजिए इसको। टॉन्सिल्स में एकदम से फ़ायदा होता है और साथ ही में सर्दी जुखाम बुखार उसके लिए भी ये बहुत ही अच्छी है तुलसी की चाय। तो इस तरह से ये चाय हमारी बनकर तैयार हो गई है। हम इसको छान लेंगे और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। एक बार आप ज़रूर इस तरह से चाय बनाकर देखिए। आप सर्दी जुखाम के लिए बहुत ही अच्छी चाय है। तो हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और चाय को छानेंगे। चाय को छान लेंगे। चाय हमने छान ली है और आधा पानी छनक गया है और इसका कलर एकदम बहुत ही अच्छा आया है। इस तरह से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है चाय की। आप इस तरह से चाय ज़रूर बनाइए तुलसी की चाय और बच्चों को दीजिए आप। अगर बच्चे चाहें तो इसे थोड़ा और मीठा कर सकते हैं, थोड़ा और मीठा करके दे सकते हैं आप। और मीठा आप अपने टेस्ट के अनुसार कर सकते हैं, गुड़ थोड़ा और डाल सकते हैं। और इस तरह से आप तुलसी की चाय बनाइए और सर्दी जुकाम को बाय बाय बोलिए और कोई दवाई हमें नहीं खाना पड़ेगा। और ये आयुर्वेदिक चाय है, बहुत ही टेस्टी, और आप एक बार इसको ज़रूर बनाइए। और मैं तो कहती हूँ हर घर में तुलसी का पौधा होना चाहिए। ये वायुमंडल को शुद्ध बनाता है और साथ ही में वास्तु शास्त्र के हिसाब से भी तुलसी का पौधा बहुत अच्छा होता है। तो अगर आपके घर में तुलसी का पौधा ना हो तो प्लीज़ आप इस बारिश में तुलसी का पौधा ज़रूर लगाइए और फिर मुझे बताइए आपके घर का वायुमंडल कितना अच्छा हो जाएगा।
और तुलसी की पूजा भी की जाती है। तुलसी पूजनीय है, इसलिए मैं कहती हूँ आप अपने घर में तुलसी का पौधा ज़रूर लगाइए। तो फिर मिलेंगे किसी न्यू रेसिपी के साथ, और आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। और हाँ, अगर आपको पसंद आए तो आप एक लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिए, और साथ ही में संध्या एंड रसोई को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और इस तरह से एक बार आप चाय बनाकर जरूर पीजिए। फिर मिलते हैं, बाय।